हेलो दोस्तों, तो दोस्तों ये है एक न्यूजीलैंड का डेयरी फार्म हाउस। तो दोस्तों आप देख सकते हो जो गायों की संख्या है वो हज़ारों में है। तो दोस्तों ये जो गायों की संख्या हज़ारों में इसलिए क्योंकि यहाँ की जो टेक्नोलॉजी और वहाँ का सिस्टम है इसके कारण ये हो पाई है। और ये जो सब कुछ सिस्टम होता है ये सारे के सारे मशीनों के द्वारा किया जाता है। गाय को दूध निकालते हैं तो भी उनके लिए मशीनें लगी होती है, गायों को वॉश करने के लिए मशीन लगी होती है। हर एक चीज़ के लिए हर एक चीज़ के लिए उनकी नई नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है। और दोस्तों दूध निकालने के बाद जो ये आप देख सकते हो ये बड़ा सा टैंक है, इसके अंदर स्टोर किया जाता है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। थैंक यू।